तो कहता हूँ कैसे उदास बैठे हो? अरे परेशान कर रखा हूँ देखता ही नहीं। क्या बात हो गई? ये नहीं ना दे रही, कभी कुछ और कभी कुछ बिरतू काट रखा। भाई औरत को चाहिए रेवन का टीवी, औरत को चाहिए स्पीकर, और सुनना चाहोगे? और सुनना चाहोगे? जी जी। औरत को चाहिए भाई कूलिंग कमरे में, जब टीवी देखेगी, गाना गाएगी, नाचेगी तो भाई पसीना आएगा, गर्मी लगेगी, तो भाई औरत को चाहिए कूलर। सुनो वही मत करो, इधर आओ इधर आओ इधर आओ। औरत को चाहिए ये स्पीकर जिसका बेस फाड़ हो, पड़ोसी भी तो जलाने हैं भाई।